देखा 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 क्या पेंट चिल्ला रे। तो आमको दरकार में साइकेल ट्यूब भाल्व तो एमती लगे देवा। तो बोतर तलपटर एमती होल करिवा। तापर दरकार आम प्लास्टिक रो बा सुतली देखु मुझे हुक बलिया तैयारी करिछि। ए सुतली को बाहर को टाणीवा। तो गोटे सब्सक्राइब करंतु सांग माने। ए देखो भाल्वटा बाहर को आसीगला। तापर चलतु नट को फिटिंग करदेवा। भल भाव लगे टाइटली क्यू दे कि लगे। तापर दरकार आमको लेवल 5 जहाँ 20 टंकार किणिकी आनी। आउ गोटे दरकार आम एमती पेन ओल्ड पेन तो आप चलतु या फिटिंग करदेवा। चलतु देखिए फाइनल टेस्टिंग रेडी हो गला। देख तो गोटे सब्सक्राइब कर सांग मैंने यहाँ गोटे जेन्युइन वीडियो। तो कादुअ रे साइकिल को आराम से निज घरे धुंतु।